अस्सलाम वालेकुम, आशा है आप सब अच्छे होंगे। आज हम एक हॉट और स्पाइसी डिश बनाने जा रहे हैं। हाँ, यह हॉट एंड स्पाइसी अंडे की ग्रेवी है। वीडियो को पूरा देखना न भूले ताकि आप इसे बेहतर ढंग से समझ सके। कृपया हमारे व्यंजन आजमाएं और हमें अपनी प्रतिक्रिया दें। सामग्री: अंडा 6, मक्खन 1 चम्मच, टमाटर 3, प्याज 1, आवश्यकता अनुसार धनिया पत्ती, आवश्यकता अनुसार करी पत्ता, लाल मिर्च पेस्ट 2 चम्मच, गरम मसाला पाउडर 1 चम्मच, हल्दी पाउडर 1 चम्मच, अदरक लहसुन का पेस्ट 1 चम्मच, तेल 1 चम्मच, आवश्यकता अनुसार नमक। तैयारी का समय 15 से 20 मिनट। एक पैन लें, उसमें तेल और मक्खन डालें। कटा हुआ प्याज डालें और अच्छी तरह से भूनें। करी पत्ता डालें। कटे हुए टमाटर डालें और अच्छी तरह से भूनें। नमक डालें। हल्दी पाउडर और गरम मसाला पाउडर डालें। अदरक लहसुन का पेस्ट और लाल मिर्च का पेस्ट डालें। अच्छी तरह मिला लें। एक कप पानी डालें और अच्छी तरह मिलाएं। एक एक करके फटा हुआ अंडा डालें।
एक एक करके अंडे को पलटे। धनिया पत्ती डालें। हॉट एंड स्पाइसी अंडे की ग्रेवी तैयार है। गर्मा गर्म परोसें।